अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को 5 ऐसे खुराकों के बारे में बताऊंगा जो आपकी सीने के इन्फेक्शन, खांसी, बलगम वगैरह में मेडिसिन जैसा काम करेगा। नंबर 1, अदरक। इसमें विटामिन B6 और विटामिन C है। इसके इस्तेमाल से आपका कुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत, इन्फ्लेमेशन खत्म, दर्द खत्म। नंबर 2, लहसुन। लहसुन आपकी सीने के इन्फेक्शन में एंटीबायोटिक्स जैसा काम करेगा। नंबर 3, शहद। शहद उस बंदे के लिए बहुत ज्यादा मुफीद है जो रात को बहुत ज्यादा खांसी करता है और नींद नहीं कर सकता। नंबर 4, पाइनएप्पल। इसमें ब्रोमेलिन एंजाइम है, बलगम निकालने में इंतहाई मुफीद है। नंबर 5, ब्लैक टी विदाउट मिल्क। ये भी सीने के इन्फेक्शन में इंतहाई रिलीफ देता है।